Wow. नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम प्रिया है और मेरा नाम सिड है and this is week 2 of our van build. और इस हफ्ते के लिए हमने एक पूरा to-do list बना रखा है. Spray foaming floors, kill mat walls. Okay. Lots of kill mat and lots of spray foam. Basic शुरू करते हैं. हमारा गोल था कि जितने भी छोटे से छोटे होल मिले उनमें स्प्रे फोम ठूसना है. Okay, तो अब हम ये foam insulation डाल रहे हैं just to get all the corners. We have no idea how to do this. Does it need to be coming oozing out? Yeah, because you cut the extra off. How much did you buy? Got 2 cans. और हमें बहुत मजा आ रहा था ये करते हुए, पर बिल्कुल नहीं पता था कि कितना डालना है, कितना कम डालना है, कितना ज्यादा डालना है. How is it supposed to look? I have no idea. Alright, ready? Yeah. तो हम बस डालते गए. काश मैं बस एक मास्क पहन रही होती. बहुत गंदी स्मेल आ रही थी इसमें से. 100% टॉक्सिक था और सारे दरवाजे खुले हुए थे. Oh, I saw it spread both ways. Yeah, it's a good thing. Oh my goodness, देखो ये कितना फूल गया. और हमने इतनी जल्दी से एक पूरा कैन भी खत्म कर लिया था. उसे दूसरा कैन ले आया और मैं फिर दूसरे साइड पे सारे गैप्स में फिल कर रही थी. मैंने थोड़ा सा ज्यादा डाल दिया. और देखो आज मेल में क्या आया है. Honestly, I cannot believe we have this. 3, 2, 1. Oh, it's falling. Oh my gosh. It's falling. Okay, there's a letter. From You did it. Mr. Neil Mohan. Neil Mohan. Thank you, Neil Mohan. You did it. 1 mission, 1 channel, and 1 more thing. 1 million subscribers. Congratulations. Yours sincerely, Neil Mohan, YouTube CEO. तो चलो निकालते हैं. So big. Honestly, ये बहुत बड़ा है. I did not think it was going to be this big. Plastic उतारते. Oh my goodness. Wow. Thank you everyone for hitting that subscribe button. Please subscribe कीजिए ताकि आप हमारे वीडियोस देख सके और हम हमारी जर्नी आपके साथ शेयर करते रहेंगे. Thank you so much. I can't believe it. Oh my goodness, you have to see this. Please, actually come here. Come inside. शायद हमने थोड़ा ज़्यादा foam insulation लगाया है. हमने थोड़ा सा ज्यादा डाल दिया. मुझे नहीं पता था कि इतना expand हो जाएगा. This is huge. Look on this side. अब हमें ये सारा काटना पड़ेगा. हमें तो पता ही नहीं था कि ये इतना फूलेगा. But that's so good. Spray priming the floor. Done. तो अब हम किल मैट लगा रहे हैं. बेसिकली बस ये पील ऑफ करना पड़ता है और फिर ये काला चीज दीवार पे चिपकता है. But what does this do? So basically ये जो वाइब्रेशन होते हैं तो आप सुन सकते हैं यहाँ. इस पे हम ये चिपका देंगे ताकि वो वाइब्रेशन ना आए. पर हमने ये जमीन पे चिपका दिया है. दीवार पे क्यों चिपकाने हैं? We need it everywhere. So floor, walls, ceiling. तो let's go. तो आप आवाज पहले सुन लो. काफी हॉलो और वाइब्रेशन का साउंड है. तो देखते हैं आफ्टर. Let's try this now. And we're using this. और मैं दूसरी साइड पे शुरू कर रही फिर हूँ. हम दोनों लगे रहे किल मैट को सारे दीवारों पे लगाना. ये वाला काम बहुत धीरे धीरे होता है, बहुत प्यार से करना पड़ता है, नहीं तो किल मैट फट जाएगा. Look, there's a difference. But look at this. Yeah. So जैसे कि आप देख सकते हैं इस पैच लगाने से ऑलरेडी वाइब्रेशन डैम्पिंग हुई है, लेकिन ये इस वाले को नहीं हुई है. तो देख सकते हैं आप. और ये वाला. Yeah, there's a huge difference. Very big difference. It sounds solid. And then when we stick that one and that one, it'll even be a lot more dampened. So it's working. बेसिकली इसमें 2-3 घंटे लग गए. जो भी हम काम करते हैं ऑनेस्टली 3 या 2, 4, 5 गुना टाइम लगता है. तो देखते हैं कितने दिनों में प्लान बनती है ये वैन. अभी तो था कि 2 महीने तो बन जाएगी, लेकिन अब हम दोनों को ही थोड़ा सा डाउट है कि शायद ज्यादा टाइम लगेगा. पर कोई बात नहीं, आराम से प्यार से खुशी से अपना घर बनाएंगे. इस पैनल पे लगा दिया है लेकिन इस पे नहीं. तो इसका आवाज सुनिए. Very big difference. अब ये किल मैट हर जगह पे लगेगा. तो यहाँ पे नहीं और यहाँ पे नहीं, अभी नहीं, क्योंकि यहाँ एक खिड़की जाएगी यहाँ और यहाँ भी एक खिड़की आएगी. इस पैनल्स पे अभी के लिए नहीं. और फिर सिड ने बहुत मेहनत लगा के सारा किल मैट को चिपका दिया. मैंने अंदर जाके फिर थोड़ा सा खाना बना लिया. टीम वर्क. और हमने एक और टास्क हमारे टू डू लिस्ट से क्रॉस ऑफ कर लिया.
तो अब यहाँ ये जो सब एक्सेस फोम हमने लगा दिया है वो अब सॉलिड हो गया है, सो इससे कट करेंगे तो देखते हैं कैसा होता है। तो इतना सब एक्स्ट्रा निकाल दिया है यहाँ, फिर भी बहुत। और स्प्रे फोम को काटने का ये एक काम था जो आधा टाइम लगा, जो हम सोच रहे थे। इसको भी क्रॉस ऑफ कर दिया, फिर किल मैट को स्टार्ट करा फिर से। Okay, तो किल मैट को व्हील्स पे डालना is one of the most important things we can do. Obviously जब हम कार चलाते हैं ये हमारे wheel wells हैं और इनमें से जब पहिया चलता है that is where we get the most loud sound. तो although kill mat is really expensive, how much does it cost? $200. तो 50 sheets of this cost $200. That's a lot. बेसिकली जो भी वीडियोस हमने इंटरनेट पे देखी है वो हमेशा व्हील वेल पे सबसे ज्यादा किल मैट डालते हैं। सो वी आर डूइंग द सेम बिकॉज हम ये वैन बनाना सिर्फ यूट्यूब से सीख रहे हैं। और हमारे वीडियोस देख के शायद आप भी सीख सकते हो। हाँ, बताना अगर आप भी वैन बना रहे हो। और बेसिकली ये पूरा शीट बस चिपकाइए कॉन्टैक्ट पेपर के तरह। Let's stick our first one down. और दिखाती हूँ कि इसमें है क्या। That's it. It's just black and sticky. और हमारा किल मैट का शेप है रेक्टेंगल। ऑब्वियसली हमारा व्हील वेल रेक्टेंगल नहीं है, तो बहुत अजीब से ढंग से शेप्स में काटना पड़ा। I'm not sure why, but Sid hates doing kill mat. I love it. थोड़ा गिफ्ट रैपिंग की तरह है, and I absolutely hate gift wrapping. I love gift wrapping. इसलिए आप भी बताना क्या आपको भी गिफ्ट रैपिंग करना अच्छा लगता है? और जब भी किसी का बर्थडे होता है या क्रिसमस, मुझे हमेशा बहुत सुंदर अच्छे ढंग से गिफ्ट रैप करना होता है। और फिर बैठे बैठे काम कर रहे थे, हमारा एक डिलीवरी आया। ये हमारा बेड का फ्रेम होएगा। IKEA से हमने ये ऑर्डर करा है हमारे बेडिंग के लिए, पर अगले हफ्ते दिखाएंगे। हम फिर अपना बस करते गए और अभी मैं 2 मिनट में दिखाऊंगी ये किल मैट का असली मजा। ओके, तो अब मैंने ये छोटा सा कोना काटा है किल मैट का और ये यहाँ पे जाएगा। हमें बेसिकली पैच वर्क करना है अब, ताकि ये सारा कवर हो जाए। We'll see you at the end. तो अगर आप अपना घर बना रहे हो और अगर आप सोच रहे हो कि is kill mat worth buying, this is the perfect example as to why it's worth buying. हमने बहुत सारा किल मैट डाला है। ऐसी आवाज आ रही है कि लकड़ी का दरवाजा है। Are you ready? Okay, I'll do it again. I'll do it quicker. So, hot day. और हमारे दोनों किल मैट हो गए, कंप्लीट हो गए। किल मैट। ओके, तो अब इंसुलेशन के लिए हम स्प्रे फोम कर रहे हैं। This is gonna go through this pipe, this one, and this one, anywhere, and this one. Shake, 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 shake it. Solid, isn't it? Yeah. यहाँ हम ये वही स्प्रे फोम लगाएंगे जो हमने फ्लोर पे लगाया था। स्प्रे इसमें करने जा रहे हैं, so we're just filling this up now. Coming out. तो इसको हम इसके अंदर डाल रहे हैं and then मैं ये लाल बटन प्रेस करती हूँ और जैसे दिख रहा है यहाँ से सारा निकल के भाग रहा है। Nope, stop. Do we just let it hang? शायद फिर से ये स्प्रे फोम थोड़ा ज्यादा हो गया, but it's done. Yay! This week is done. और अब इस हफ्ते की वीडियो को खत्म करने के लिए हमारे पास आपके लिए थोड़े से सवालों का जवाब है मेरे फोन में। तो अगर आपको अगले हफ्ते की वीडियो के लिए कोई भी सवाल पूछने हैं तो मैं हर हफ्ते इंस्टाग्राम पे हमारे स्टोरी पे एक क्वेश्चन बॉक्स डालती हूँ ताकि आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सको। तो याश ने पूछा है, आई वॉन्ट टू नो अबाउट योर डिजाइन सॉफ्टवेयर दैट वी यूज टू डिजाइन आवर वैन बिल्ड। व्हाट वन वाज इट? The software is called Van Space 3D. So specifically van build और van design के लिए वो सॉफ्टवेयर है। हमने वो सॉफ्टवेयर नहीं बनाया, सिर्फ यूज कर रहे हैं। इट्स रियली इजी क्योंकि उसमें प्री बिल्ट वैन के डिजाइन थोड़े होते हैं एंड यू कैन जस्ट ड्रैग इन फर्नीचर। सो यू सेलेक्ट आपकी कौन सी वैन है, वैन की साइज कौन सी है, मॉडल कौन सा है, और फिर आप उसमें फर्नीचर ऐड करके डिजाइन कर सकते हैं। It's really cool. When will you come to India? हम अगले साल आएंगे इंडिया, पता नहीं अभी कौन से महीने में आएंगे। वैसे तो हमारा पहला प्लान था कि लाइक मई, जून, जुलाई, पर सब लोग कह रहे कि बहुत ही ज्यादा गर्मी होती है उन महीनों में। तो आप बताना कि कौन से महीने में आए। हम इंडिया अगले साल आने वाले की कोशिश कर रहे हैं, पर हम जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल में नहीं आ सकते। पर उसके बाद कौन से महीने आए वो बताना। आप अपने घर को जल्दी बनाओ प्लीज। वैसे तो ये क्वेश्चन नहीं है। एटलीस्ट पता नहीं हमें कितने दिन लगेंगे,
देखो वैन बिल्ड करने में हमारी कोई एक्सपीरियंस नहीं है, ऐसा काम हमने पहले कभी नहीं किया, तो टाइम लगेगा। सो हम साथ में बनाएंगे, एंजॉय कर लेंगे। आपकी कोई सजेशंस है तो ज़रूर देना, लेकिन हम खुद अपने हाथों से बनाने चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, क्योंकि हमारा घर है, वो जो सुकून मिलेगा हमारे हाथों से बनाया हुआ घर में रहने का वो अलग ही होगा। तर आम्ही स्वतः बनवणार आणि it'll take time। आपकी फैमिली में कौन कौन है? मैं और प्रिया हूँ। Where was your first meeting? तो हम यूनिवर्सिटी में मिले थे। फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग। हाँ, हम दोनों सेम डिग्री कर रहे थे, सेम कोर्स कर रहे थे और हम वहाँ पे ही मिले। और प्रिया मेरी फिजिक्स टेक्स्ट बुक मुझे मांग रही थी, so that's how we met। What is the most difficult part about living in a van? मेरे लिए जो हमारी पुरानी वाली वैन थी, सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, मेरे लिए सबसे मुश्किल था कि हमारे वैन में टॉयलेट नहीं था। अब इस वैन में टॉयलेट होगा। मेरे लिए हाइट का प्रॉब्लम था, मेरी हाइट थोड़ी ज्यादा है और पुरानी वैन बहुत ही छोटी थी, so इस वैन में हाइट बहुत। I can stand up in this van, so it's very good। How did you reach Australia? मैं तो यहाँ पे पैदा हुई हूँ, मेरे मम्मी पापा आए थे यहाँ पे 1992 में। I was born in India but raised in Australia। तो दोस्तों इस हफ्ते के लिए बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। वो थम्स अप बटन का जरूर दबाना और वो लाल सा सब्सक्राइब बटन भी दबा देना। अगले संडे मिलेंगे। बाय बाय।